ये गाड़ी है हमारी, वो है थर्स 2015 मॉडल है। और इस गाड़ी में जो फॉल्ट है वो ये कि स्टीयरिंग जो है साउंड करता है, स्लीपेस टाइप का साउंड आता है। देखो अभी मैं इसको फुल टर्न करूँगा, लेफ़्ट साइड देखना, ये जो साउंड देख रहे हैं आप, ये साउंड आ रहा है। लेकिन अभी इसको हम फुल राइट टर्न करेंगे, कोई साउंड नहीं, राइट कोई साउंड नहीं, देख रहे हैं आप। लेकिन लेफ़्ट अभी करेंगे और उस पर जो आप मीटर में देख रहे हैं तो उसका स्टेबिलिटी की लाइट भी आ रही है, व्हीकल स्टेबिलिटी की लाइट भी आ रही है। तो फर्स्ट हम करते हैं स्कैन और देखते हैं कि क्या इशू आ रहा है, क्योंकि अभी तो स्टीयरिंग फ्री है लेकिन कुछ देर बाद चलने के बाद ये हार्ड भी हो जाती है। ठीक है, और ये स्टार्ट व्हीकल स्टेबिलिटी की लाइट भी आ रही है। तो चेक करते हैं, स्कैन करते हैं, फिर देखते हैं क्या फॉल्ट है। ये हमारा है ऑटल मैक्सिस और देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट दिखा रहा है। तो ऑटो स्कैन करते हैं, थोड़ा ऑटो स्कैन में टाइम लगेगा तो इसलिए वीडियो को पॉज कर देते कि तो 100% हो गया है। तो बॉडी में है, HVAC में है, और ये PSCM पावर स्टीयरिंग कंट्रोल मॉड्यूल, इसमें 3 फॉल्ट है और एक फॉल्ट तुम्हारा ये एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम है। तो हम पहले देखेंगे पावर स्टीयरिंग वाला, क्योंकि वैसे रिलेटेड स्टीयरिंग है। तो फर्स्ट हम चेक करेंगे स्टीयरिंग में रेड फॉल्ट कोड। ओके, तो इसमें जो हमारा कोड है वो C1B002F स्टीयरिंग एंगल सेंसर का है। और इनवैलिड डेटा रिसीव एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम एंड स्टीयरिंग एंगल सिस्टम। ओके, तो अभी हम करते हैं बैक और देखते हैं कि ABS वाले में कौन सा फॉल्ट आ रहा है। तो ABS किधर है, ABS तो ये हमारा ABS वाले में चेक करते हैं इसमें कौन सा फॉल्ट दिखा रहा है। उसके बाद जो है ओके, इसमें है इनवैलिड डेटा रिसीव फ्रॉम पावर स्टीयरिंग कंट्रोल मॉड्यूल, यानी कि पावर स्टीयरिंग कंट्रोल मॉड्यूल से डेटा नहीं आ रहा इधर। तो फिर से हम जाते हैं इसमें, सॉरी, पावर स्टीयरिंग मॉड्यूल में, और उसका जो है सॉरी एक बार जो है इसको क्लियर कर देता हूँ, इरेज करके देखता हूँ यहीं से, क्विक इरेज। क्विक ओके, अब हम जाएंगे पावर स्टीयरिंग में। अभी 3 फॉल्ट कोड है। ओके, पावर स्टीयरिंग किधर है, पावर स्टीयरिंग, हाँ, PSCM। ओके, और इसमें हम अभी चेक करेंगे इसका लाइव डेटा, क्योंकि फॉल्ट कॉल तो स्टीयरिंग एंगल सेंसर का दिखा रहा है, लेकिन अभी डेटा लिस्ट में क्लियर हो जाएगी कि क्या इशू दिखा रहा है। इसमें पहला तो फर्स्ट, ओके, स्टीयरिंग रोटेशन एंड स्टीयरिंग एब्सोल्यूट प्रेशर एंड व्हील एंगल एंड टॉर्क। ओके, 3। तो अभी हमारी स्टीयरिंग जो है आप देख रहे हैं यहाँ पे सेंटर में है, ठीक है, लेकिन स्टीयरिंग व्हील एंगल, स्टीयरिंग डायरेक्शन है जो लेफ़्ट दिखा रहा है, लेकिन अभी हम टर्न करेंगे राइट। ये देख रहे हैं आप, रोटेशन हम पूरा राइट कर रहे हैं, हमने पूरा रोटेशन राइट किया है, लेकिन यहाँ पे अभी भी जो है रोटेशन लेफ़्ट दिखा रहा है। ठीक है, सॉरी थोड़ा बड़ा हो गया। तो देख रहे हैं रोटेशन हमने पूरा राइट किया और फुल कब आप टायर भी देख लेंगे, पूरा राइट टर्न है फुल, लेकिन अभी इसमें जो है डायरेक्शन दिखा रहा है, लेफ़्ट दिखा रहा है डायरेक्शन लाइव डेटा में। फिर से अभी हम लेफ़्ट करेंगे, पूरा अभी लेफ़्ट, ये लेफ़्ट किया साउंड आ गया, लेफ़्ट किया तो लेफ़्ट पहले से ही दिखा रहा है, लेकिन राइट पे भी लेफ़्ट दिखा रहा है। तो यानी कि इसका फॉल्ट है स्टीयरिंग एंगल सेंसर से रिलेटेड कुछ ना कुछ। तो फर्स्ट हम इसको ओपन करेंगे, यहाँ पे स्टीयरिंग एंगल सेंसर रहता है,
ठीक है, तो अभी इसको ओपन करेंगे, उसके बाद देखेंगे कि क्या फॉल्ट आ रहा है, या स्टीयरिंग एंगल सेंसर ख़राब है या फिर वायरिंग का इशू है। ओके, तो फर्स्ट हम इसको रिमूव करते हैं, उसके बाद देखते हैं। तो स्टीयरिंग पूरा हमने खोल लिया है, कवर ववर पूरा हटा दिया है, लेकिन जो है स्टीयरिंग एंगल सेंसर इस गाड़ी में यहाँ पे नहीं है। इस गाड़ी में आई थिंक फ्रंट में है, पूरा रिमूव किया है, बट इधर हमको जो है नहीं मिला है। तो अभी हम इसको एक बार जो है फिट करते हैं और फ्रंट साइड में देखते हैं कि कहाँ पे है लोकेशन इसका। तो अभी ले चलते हैं नीचे, इसका सेंसर कहाँ लगा रहता है। इसका सेंसर जो है, सॉरी, ये आप देख रहे हैं, ये इसका जो है टार्क है सेंसर, टार्क सेंसर है, और ये इसका जो है मोटर है, और ये बैक साइड में इसका जो है सेंसर लगे हुए हैं, 3 सेंसर इधर है। ठीक है, तो ये पूरा यूनिट ही यहाँ पे लगा हुआ है। इसमें टॉर्क सेंसर जो सेंसर है वो बाहर नहीं, ये सब पूरा असम्बल है। ये पूरा रॉक देख रहे हो आप, यहाँ से पूरा ये पूरा असम्बली ही आता है, ये अलग से इसमें आई थिंक नहीं आता है। ये पूरा मॉड्यूल है विथ मोटर, और ये तुम्हारा टॉर्क सेंसर है। ठीक है, तो अभी एक बार क्लीन विन करके देखता हूँ ये सेंसर वाला, यहाँ से शायद कुछ हेल्प मिले। देखता हूँ इसको ओपन करके, और इधर अगर जो कुछ रहता है ओपन करने वाला तो चेक करता हूँ एक बार, फिर देखता हूँ। ये मैंने पूरा जो है चेक कर लिया है, जो भी मेरे अंडर में था वो मैंने क्लीन विन कर दिया है। तो अभी तो स्टीयरिंग सही है। ओके, अभी तो फ़िलहाल ठीक है। लाइट भी चली गई है, स्टार्टेबिलिटी की लाइट भी चली गई है। तो देखता हूँ क्या मसला, अगर जो दोबारा कहीं दिक्कत आएगा तो फिर ये पूरा असम्बली ही चेंज होगा, क्योंकि इसका जो है जो पार्ट वाइज पार्ट नहीं आता है, पूरा असम्बली ही आती है, तो वो थोड़ा कॉस्टली हो जाती है। तो इसलिए देखता हूँ, अगर जो क्लीन करके मैंने देख लिया है अभी, अगर सही चलता है 2-4 दिन 5 दिन को सही चलता है तो ठीक है, और नहीं होता तो पूरा इसका असम्बली ही चेंज होगा, क्योंकि कोई बेनिफिट नहीं रहेगा फिर, क्योंकि कोई पार्ट्स चेंज होना नहीं है। वो टार्क सेंसर विथ असेंबली आता है, मोटर भी विथ असेंबली आता है, जो है अलग से नहीं आता है, तो फुल असेंबली लाना पड़ेगा। ठीक है, सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए पसंद आए तो। इंशाल्लाह नॉलेज की वीडियो बनाता रहूँगा इसी तरह की। और ओके, अल्लाह हाफिज़, थैंक्स फॉर वॉचिंग।